तो आज मैं ट्राई करने वाली हूँ रूही राई वाला स्नैक्स। तो उसके लिए उसने ली थी वाई वाइस लेज़ और प्याज और एक्स्ट्रा मिर्ची भी डाली थी, बट मैंने सिर्फ 3 चीज़ें ली, मिलाया और वाई वाई वाला मसाला मिलाया क्योंकि इससे ज़्यादा मिर्ची मैं नहीं ले सकती थी। तो फिर हम लोगों ने इसको टेस्ट किया और मुझे पसंद आया। इनफैक्ट रीशु ने भी टेस्ट किया, उनको भी अच्छा लगा। और अगर आप लोग भी ट्राई करना चाहते हो तो अच्छा है, ट्राई ज़रूर करना चाहिए। मैंने यूट्यूब पे शॉर्ट्स पे देखा था कभी, तो मैंने सोचा मैं भी ट्राई करूँगी, तो मुझे पर्सनली अच्छा लगा। आप भी ट्राई कर सकते हो।